Music. आए दोस्तों, अगर आप कॉमेडी वीडियो बनाते हैं, फनी वीडियो बनाते हैं, या तो आप मतलब कोई भी वीडियो बनाते हैं, तो आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे वेबसाइट के बारे में बताएंगे। भाई, इस वेबसाइट में आपको वह सारी क्लिप मिल जाएगी जिसको बड़े से बड़े क्रिएटर यूज करते हैं, वो अभी फ्री में, कॉपीराइट नहीं आने वाला, फ्री में आप डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ, वीडियो को लास्ट तक देखना, कंप्लीट देखना। अगर आप फनी वीडियो, मूवी क्लिप जो भी बना रहे हैं, ठीक है, या तो कोई अदर वीडियो बना रहे हैं, ठीक है, सारे के सारे क्लिप यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं। फनी से फनी, डरावने से डरावने साउंड इफेक्ट आपको यहाँ पर मिलेंगे बिल्कुल फ्री में। वीडियो को लास्ट तक देखना। लेकिन एक छोटी सी रिक्वेस्ट है भाई, मैं घर से बाहर आके वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि आपको पता है गांव में लाइट जाती आती यही सिस्टम रहता है, और आंधी भी आ गई है, तो मैं थोड़ा सा गांव के बाहर आके वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आवाज़ में थोड़ा सा ऊपर नीचे होगा तो एडजस्ट कर लेना। लेकिन एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप लोग वह काम नहीं करते, प्लीज़ यार लाइक कर देना। वीडियो को लाइक नहीं करते, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट करना, और आप कमेंट करके बताना आप कैसी वीडियो बनाते हैं, फनी कॉमेडी कैसी वीडियो बनाते हैं, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। सबसे पहले आपको अपने गूगल क्रोम को ओपन करना है, एक न्यू पेज लेना है, यहाँ पर सर्च करना है MyIN, या तो फिर आप इंडियन साउंड बोर्ड सर्च करेंगे तब भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं कि हमने सर्च किया, जैसे सर्च किया यहाँ पर वेबसाइट आ गई है, तो डायरेक्टली आप क्लिक करेंगे ना, तो आप वेबसाइट के अंदर चले जाएंगे। तो यहाँ पर हम वेबसाइट पर क्लिक करके वेबसाइट को ओपन करते हैं। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भाई आपको इतने सारे फ्री साउंड मिल जाएंगे। सबसे पहले आप साउंड सुनो, यह बहुत यूज होता है। यह भी यूज होता है, यह भी यूज होता है। दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक नहीं बल्कि हजारों साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। अब आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। अगर आप इंडिया में हैं तो जाहिर सी बात है, आपको मतलब थोड़ा सा इंडियन टाइप में चाहिए, तो आपको कैटेगरी पर क्लिक करना है। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं आपको इंडियन टाइप में भी बताता हूँ, लेकिन आप देख सकते हैं अगर आप गेम बनाते हैं, मीम बनाते हैं, मूवी बनाते हैं, म्यूजिक बनाते हैं, तो आप देख सकते हैं कि कैटेगरी में आपको सारी की सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, ठीक है। तो हम इसे छोड़ते हैं, हम डायरेक्टली नीचे आते हैं, ठीक है। मैं इसे कट करता हूँ, मैं डायरेक्टली नीचे आता हूँ। यहाँ पर देखो आपको एक सेकेंड, यहाँ पर देखो साउंड ऑफ मीम, फनी साउंड, साउंड ऑफ इंडिया। तो हमको साउंड्स ऑफ इंडिया पर क्लिक करना है। अब आप देखो, Hello, how are you? I am under the water. Hello, your computer has virus. Music. What are you doing? What are you doing? आए I do not associate with. मोदी जी की आवाज। Hello, your computer has virus. We want to see your nudes. Sorry. I don't give a shit. दोस्तों, आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक नहीं देखो कितने मिलेंगे भाई, इतने साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे जो आप अपने फनी वीडियो में यूज करके अपने फनी वीडियो को नेक्स्ट लेवल तक ले जा सकती हैं। अब इसे कैसे डाउनलोड करना है वह चीज़ आप देख लीजिए। सॉरी यार, मेरे बाल का शकल बिगड़ गया है, ठीक है, हवा उल्टी चल रही, उसके लिए सॉरी। आप कंटेंट पर ध्यान दो, ठीक है। अब दोस्तों, मान लो मुझे यह वाला साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इसके नाम पर क्लिक करूँगा, ठीक है। आपको सिंपली इसके नाम पर क्लिक करना है। अब आपको नीचे आना है, ठीक है, नीचे आना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर कई सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। तो आप डाउनलोड MP3 पर क्लिक करेंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा साउंड था वह डाउनलोड हो चुका है 10 सेकंड का, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप ट्रेंडिंग साउंड, ठीक है, वायरल साउंड अपने फनी वीडियो के लिए यहाँ से ले सकते हैं। वह भी फ्री, अनलिमिटेड, 1 रुपया नहीं देना है, विदाउट कॉपीराइट। उम्मीद करता हूँ छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। हवा चल रही है यार, उसके लिए सॉरी, बट वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।